मेरी इंतहा निकारश यही है तेरे नाम से इब्तदा कर रहा हूँ जैसे कि पिछले दर्स में हमने बात की अल्लाह का शुक्र है अल्लाह सुबहाना हमारी ज़िंदगी में ये मुबारक का महीना हमें फिर अता फ़रमाया है अल्लाह हमें तोफ़ी दे कि हम उसे अपने रब को इस महीने में अपनी ज़िंदगी को उसके हुक्म के मुताबिक ढाल कर उसे राज़ी कर सकें आमीन जैसे ही ये रुकू शुरू होता है पहले अल्लाह सुबहाना व रोजों का हुक्म दिया उसके बाद फरमाया गिनती के ये चंद दिन हैं इनमें अगर तखबा इख्तियार कर सकते हो तो मुतकी बन जाओगे तुम अल्लाह हमें और आपको मुत लोगों में शामिल कर ले उसके बाद फरमाया शहर और रमदान लजलासर कुरान ये रम़ज़ान का महीना है जिसमें हमने कुरान नाजिल किया अल्लाह अल्हर इस एक ही महीने में देखिए जैसे अल्लाह ने कहा था कि कह, का तुम गिनती के चंद दिन हैं जिसमें मतकी अगर बन जाओ तो इसमें रमज़ान रोज़े रख रहे हैं हम फ़र्ज है नमाज़ पढ़ रहे हैं हम फ़र्ज है काश इसमें इसी महीने में हम अपनी ज़क़़़त भी अदा कर दें उस पर इन अगले दो एक दरसों में हम गुफ्तु करेंगे ये भी फ़र्ज़ है और ये क़ुरान का नजूल है क़ुरान नाजिल हुआ इस महीने में ना अल्लाह ने शुरू किया शाहरुर मदानी उन जिला फ़ील कुराना से वब्ब नातमुदा बर फुरान ये इंसानियत के लिए हिदायत है काश समझ नहीं सकी इंसानियत इनको इंसानियत क्या समझेगी हम मुसलमान जो ईमान लाने वाले हैं इस पर हम ही इसको समझना नहीं चाहते तो इंसानियत बिचारी को हम क्या समझा सकेंगे इसलिए और करें रमज़ान का महीना है वक्त निकालें कुरान को खोलें कुरान को पढ़ें समझने की कोशिश करें जो कुछ नहीं तो जहाँ से भी मिलता है टाइम मिले उसे समझकर कोशिश करें कि उसको खोले हम देना ये इसमें अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह अकबर क्या बताएं इतनी छोटी गुफ्तु में ज़्यादा गुफ्तु इल्मी गुफ्तु नहीं हो सकती कि इंसानियत किस कार किस बड़े खैर से महरूम रह जाएगी अगर इसकी तरफ तो नहीं दी उसने ना ये क़ुरान इसीलिए नाजिल किया था उस अल्लाह ने कि इसमें बैनात हैं खुदल नास है, हिदायत है लोगों के लिए काश हम इस हदायत को अपनी आँखों से देख सकें इस मुबारक में जो क़ुरान का महीना है इसमें इस कुरान से शिफा उल्लास एक जगह अल्लाह ने फरमाया है कि दिलों की शिफा है ये क़ुरान अल्लाह पर दिलों में इस दुनियादारी से जो जंग लग जाता है दुनिया में मुलवस रहने से हमारी सारी सोच समझ की ताक़तें दुनिया में मसरूफ़ रह जाती हैं इस महीने में आकर अगर इस कुरान से हमारा ताल्लुक़ हो जाए तो ये बिल्कुल इस तरह है जिस तरह के वो चीज़ें जिनसे हम फ्रूट काटते हैं तरकारियाँ काटते हैं गोश्त काटते हैं वो भी आलूदा हो जाती हैं संग से उनकी धार खत्म हो जाती है उन्हें सहकल किया जाता है जैसे पत्थर पे रगड़ते हैं आपने देखा होगा ना तो इस रमज़ान के महीने में हमारे ईमान का भी यही हाल होना चाहिए कि इसे हम शैकल कर सकें इसे हम अपने क़ुरान से ताल्लुक़ पैदा करके इसको मनवर कर सकें हम याद है आपको क़ुरान जब हम ख़त्म करते हैं तो उसमें दुआ है एक ना अल्लाव़लूबना बिलान बिल क़लूबना बिल्न ए अल्लाह हमारे कुलूब को कुरान अजीम के ज़रिए मनवर कर दे किस तरह मनवर होगा भाई इसको चूमने से नहीं होगा वो ना ही इसको सीने में लगाने से होगा हाँ चूमे हमें इससे प्यार करें इस तरह जिस तरह उस बच्चे को जो हमें अपनी ज़िंदगी से ज़्यादा प्यारा है इस कुरान को भी इसी तरह चूमें और चूम कर खोल कर पढ़ने की कोशिश करें और अल्लाह से अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह इस कुरान के ज़रिए मेरी ज़िंदगी को मनवर कर दे मेरे शब रोज़ मनवर कर दे मेरे कल्ब को मनवर कर दे इतना रोशन कर दे कि राह हिदायत मुझे रोशन दिन की तरह नज़र आने लगे और मैं आंखें खोलकर उस पर चल उस पर चल सकूं यही पैगाम है कुरान का यही पैगाम है रमदान का इन्हीं बातों पर हमें गौर करना है ज़्यादा मुश्किल बातें नहीं करेंगे हम कोशिश यही होगी कि अगले दो चार जो हम दर्स अभी आने वाले हैं या तो कोशिश करूंगा कि हर रोज़ एक दर्स लोड करूं या एक दिन बाद भी अगर आ रहा है तो उसमें कोशिश हमारी यही होगी मेरे भाइयों मेरे अजीजों मेरी बहन बेटियों गौर कर कर इस रमज़ान के एक एक लम्हे से हम फैज़ाब हो जाएं अल्लाह से दुआ करें कि इसमें हमें ज़्यादा से ज़्यादा नमाज़ें पढ़ने की रोज़े रखने की कलाम में पाक पढ़ने की अपना जिक्र करने की तोफ़ीक़त फरमाएँ रमज़ान के पहले दस दिन के लिए अल्लाह के रसूल सलाम ने फरमाया कि पहले दस दिन रहमत हैं इसकी एक दुआ है वो भी याद कर लीजिए अल्लामर हमना बे राहमत का यार अर हमर रायम अगर अरबी में याद नहीं हो सके अल्लामर हमना बे राहमत का या अरहमर राहमीन तो उर्दू में याद कर लीजिए कि अल्लाह हम पर रहम फरमा ए रहमत करने वाले अल्लामर हमना बे राहमत का या अरहमर राहमीन अपनी रहमतों के ज़रिए ए अरहमर राहमीन हम पर रहम फ़रमा हर वक्त इसमें कितनी देर लगेगी सारे दिन जब हम खामोश हैं बैठे हुए हैं कहीं जा रहे हैं सफ़र कर रहे हैं दुकान पर बैठे हुए हैं अल्लाह से यही दुआ करें पहले दस दिनों में कि पहले दस दिन रहमत हैं ए अल्लाह ए रहम फरमाने वाले अपनी रहमतों के ज़रिए हम सब पर रहम फरमा अल्लाह तेरे नाम लेवा ये उम्मत जो परेशान हाल है उस पर रहम फरमा ए मेरे रब मेरा वतन अजीज़ और उसके करोड़ों जिन परेशानियों में मुबतला है ए अल्लाह हम सब पर अपनी रेम